सब्सक्राइब करें मेरे इस चैनल को और पास में बेल के आइकन को दबाएं ताकि आपको मिल सके मेरी अपडेट्स सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं फरमान चौधरी। आप देख रहे हैं ट्रिक्स की दुनिया चैनल। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज आपके लिए मैं बहुत ही अमेजिंग ज़बरदस्त किस्म की ऐप लेके आया हूं। फ्रेंड्स, आप अगर मोबाइल अपना चार्जिंग पे लगा देते हैं तो आपको डर होता है कि कोई उतार ना दे या कोई भी प्रॉब्लम ना बन जाए। तो फ्रेंड्स, अगर बैटरी फुल भी हो जाती है तो आपको पता नहीं चलता, मोबाइल चार्जिंग पे लगा रहता है तो बैटरी ख़राब हो जाती है बाज़-औक़ात। तो फ्रेंड्स, आज आपके लिए मैं एक ऐसी ज़बरदस्त ऐप लेके आया हूँ जिसके ज़रिए अगर आपका मोबाइल चार्जिंग पे लगा हुआ है, जब भी कोई आपका मोबाइल चार्जिंग से उतारेगा तो आपका मोबाइल अलार्म करना स्टार्ट कर देगा। उसी वक्त आपके मोबाइल में अलार्म प्ले हो जाएगा फ्रेंड्स। या फिर बैटरी फुल होती है तो तब भी अलार्म बजना स्टार्ट हो जाएगा। बहुत ही ज़बरदस्त ऐप है। तो ऐप की तरफ जाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है जो हमेशा होती है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और साथ बेल के आइकन को भी दबा दें। इसका फ़ायदा ये होगा कि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा, आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे। फ्रेंड्स, लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना बिल्कुल फ्री है फ्रेंड्स। इसमें आपका कोई नुकसान नहीं है, जस्ट आपके एक क्लिक से किसी की हौसला अफजाई होती है, किसी को सपोर्ट मिलती है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ये क्लिक ज़रूर कर दें फ्रेंड्स। ये चैनल जस्ट मेरा नहीं है, जितना मेरा है उतना ही आपका है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, चलें आज की ऐप की तरफ। इस ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आपने इसे इंस्टॉल कर लेना है। ये मैंने पहले से इंस्टॉल की हुई है, आप देख सकते हैं। फुल बैटरी एंड डिफॉल्ट अलार्म इस ऐप का नाम है फ्रेंड्स। बहुत अच्छी जा रही है, 4.4 रेटिंग है इसकी और 1 मिलियन लोगों ने इसे इंस्टॉल किया हुआ है। इसे हम ओपन करते हैं। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो ये यहाँ पे आपसे अप्रूवल मांगेगा। ओके की 2-3 दफ़ा ओके का ऑप्शन आएगा, आपने उस पर क्लिक करते जाना है 2-3 दफ़ा। जब ओके करके जब आप यहाँ पे आ जाएंगे तो इस तरह इसका इंटरफेस आ जाएगा। ये आप ऊपर देख सकते हैं, ये सेटिंग आ रही है। तो आपने यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करके यहाँ पे आपने कोई भी पासवर्ड सेलेक्ट कर लेना है। 2 दफ़ा आपसे पासवर्ड लेगा तो पासवर्ड सेलेक्ट करके जैसे आप आगे आएंगे तो आपसे शायद ईमेल मांगे तो आपने ईमेल दे के ओके कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सिक्योरिटी का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आपने ये सेटिंग कर लेनी है। यहाँ पे टिक नहीं लगा होगा, ये टिक लगा लेना है आपने फर्स्ट पे, पासवर्ड ऑन सेटिंग पे। और बाकी भी सेटिंग आप अगर करना चाहें अपने मुताबिक तो आप कर सकते हैं। वाइब्रेट करना लगाना चाहें साथ तो वो लगा सकते हैं। ऑटो ऑफ हो जाए अलार्म, वो भी आप अगर सेट करना चाहें तो वो भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये सेटिंग आपने करके यहाँ पे वापस आ जाना है। तो ये आप देख सकते हैं, जैसे आपने चार्जिंग अपना मोबाइल लगाया चार्जिंग पे तो ये आप देख सकते हैं चार्ज अलार्म, इस पर आपने क्लिक कर देना है और डिफॉल्ट अलार्म इस पर भी आपने क्लिक कर देना है। इन दोनों पे क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही आपका मोबाइल का चार्ज उतरेगा तो आपका मोबाइल का अलार्म चलना स्टार्ट हो जाएगा। ये तब तक नहीं रुकेगा जब तक आप इसको पासवर्ड नहीं दे देंगे जो आपने यहाँ पे लगाया है, या यहाँ पे सेटिंग में आप ऑटो पे क्लिक कर दें कि ऑटो ऑफ हो जाए तो ये खुद ही ऑफ हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे चार्जिंग हटाता हूँ इसकी। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, उसी वक्त अलार्म चलना स्टार्ट हो गया था। जैसे ही चार्ज मैंने लगा के उतारा है, जैसे ही चार्ज उतरेगा तो आपके मोबाइल का अलार्म चलना स्टार्ट हो जाएगा। या जब आपके मोबाइल की बैटरी फुल हो जाएगी तो उसी वक्त अलार्म बजना स्टार्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, बहुत ही कमाल की ऐप है। मुझे उम्मीद है कि आज की ऐप आपको ज़रूर पसंद आएगी। फ्रेंड्स, ऐप अच्छी लगे, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दें और नीचे कमेंट करके ज़रूर बता दिया करें जिस तरह की वीडियो है। फ्रेंड्स, 150 लाइक तो इस वीडियो पर लाजमी होना चाहिए और दुआओं में याद रखना। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।